हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको कब्ज़ के विषय में कुछ छोटी छोटी महत्वपूर्ण बातें बताएंगे। आज हम आपको 4 नुस्खे बताएंगे जिससे आप कब्ज़ की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो रात को सोते समय तांबे के लोटे में पानी भरकर उसमें 5 ग्राम तिफला चूर्ण या 1 चम्मच तिफला चूर्ण डालकर ढक दें। सुबह उठते ही उसे छानकर आपको पीना है। कुछ दिनों के प्रयोग के बाद ही आपका कब्ज़ का रोग जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों, कब्ज़ के लिए दूसरा नुस्खा है। साधारण कब्ज़ की स्थिति में रात को सोते समय 10-12 मुनक्के लें और उनके बीज निकालकर दूध में उबालकर खाएं तथा ऊपर से फिर आप वही दूध पी लें। इससे प्रातः खुलकर आपको बाथरूम आएगा। कब्ज़ की अधिक शिकायत होने पर इसे 3 दिन तक आप लगातार करें। अगर पुराना बिगड़ा हुआ कब्ज़ हो तो संतरों का रस खाली पेट सुबह 8-10 दिन पीने से आपकी कब्ज़ की समस्या ठीक हो जाएगी। संतरों के रस में नमक, बर्फ़ या मसाला आदि आपको बिल्कुल भी नहीं मिलाना है। दोस्तों, कब्ज़ के लिए चौथा और आखिरी नुस्खा है। 10 ग्राम इसबगोल की भूसी 125 ग्राम दही में घोलकर सुबह शाम खिलाने से कब्ज़ की समस्या ठीक हो जाती है। इसके अलावा दोस्तों, 6 ग्राम तिफला चूर्ण 200 ग्राम गर्म दूध में लेने से कब्ज़ की शिकायत भी दूर होती है। तो दोस्तों, ये छोटे छोटे कुछ नुस्खे थे जो अगर आपको कब्ज़ की समस्या हो तो आप इन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपकी कब्ज़ की समस्या दूर हो जाएगी। इन नुस्खों का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और ये बहुत ही आजमाए हुए नुस्खे हैं। तो दोस्तों, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।